बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। आई होप यू ऑल ऑफ यू कैन हेयर मी। यस सर। जी ग्रेट, थैंक यू वेरी मच फॉर ऑल यू हैव जॉइंड एंड माशाल्लाह वी आर इन अ वेरी गुड कंपनी of some very senior hepatologists from across Pakistan. I am really grateful to Professor Altaf Saab, Javed Farooqi Saab, Zeeshan for being with us in this case-based discussion. Just before we start, we have a hepatitis C echo session coming up on 11th of November. This will be a 90-minute session. And there will be three speakers, and then there will be question and answer. And every month we are planning to do a marathon session of hepatitis C, and next month with hepatitis B, of course CME accredited, and then we will be following up with case-based discussions. And there's a lot more to come in a collaboration with Pakistan Society of Hepatology. I would like to listen from Professor Farooqi at the end of this session. So I think we should start. I will just skip introduction so that we will have more time, about 25 minutes for each case. And I'm pretty sure this will generate an interesting discussion. और एक और बात मैं आपको बताता चलूं, ये वो केसेस हैं जो कि हमें जनरली प्राइमरी केयर लेवल से रिसीव हुए हैं, तो इसमें आपको थोड़ा मार्जिन देना पड़ेगा क्योंकि ये कोई पोस्ट ग्रेजुएट रेजिडेंट्स नहीं है, एंड वी आर एक्चुअली वेरी ग्रेटफुल टू देम फॉर शेयरिंग द केसेस। तो और आवर एक्सपर्ट्स विल बी आंसरिंग हाउ टू गो अबाउट इन दिस सिचुएशन, व्हाट can be done in a general practitioner clinic and what cannot be done and where you really need specialist help. Dr. Auj, aap case present karengi pehla? Ji sir. Okay, I'm sharing my screen. Just give me a minute. Okay, जी डॉक्टर ऑज, यू कैन सी द स्क्रीन? जी सर, आई कैन सी द स्क्रीन। ओके, प्लीज गो अहेड। सो द केस 1 शोज अ 60 year old male, known case of diabetes and hypertension, recently diagnosed as HCV positive, presented in OPD with complaint of severe weakness. His June 2020 ultrasound showed he had history of ascites and therapeutic tap was done. The ultrasound before his therapeutic tap showed no SOL liver, severe ascites, mild splenomegaly, and his current treatment was spironolactone 100 mg 3OD, furosemide 40 mg 2OD, glimepiride 1 mg BD, and he was on low salt diet. Next slide, please. Sir, can you change the slide? His ultrasound in September 2020 showed features of chronic liver disease, splenomegaly, and traces of ascites. His HCV RNA by PCR was detected, and HBS antigen was negative. His investigations were as given. HB was 14 on 24 July, 15.3 and 9.5 respectively. TLC in June was 11.6 and in July 16.8 and 15.2 respectively. Platelets were 189 and 234 in July and August. Urea was as given. Creat in June was 1.8, in July 2.8 and in August 3.9, but in August 27 it was 1.42. Sodium was 137 in June and 133 in August. His potassium was 3.5 in June and 4.7 in August. His creatinine clearance in August was 55 milliliter per minute.
Bilirubin was 0.54 in June, and ALT, AST were 56 and 70. And in August, bilirubin was 0.7, and ALT, AST were 95 and 27, respectively. Alkaline phosphatase was 186 in August. Gamma GT was 439 in August, and albumin was 3.0, both in June and August. PTNR was of June 11.26 by 0.94, and AFP was of August 3.3. Next slide, sir. The question is, the patient is asking for liver transplant. What is the correct advice? And does this patient need further investigations? Can he be given AVT? If yes, then what is the preferred AVT regime here? Thank you. Thank you, Dr. Raj. What I'm going to do is just to summarize this case, and I'm just okay. Just to give you a summary of this case, this is a 60-year-old male. Diabetic and hypertensive, and recently diagnosed hepatitis C. In June 2020, he had 10 cystitis and an LVP was performed. And he had HRS in early August, and even in the end of July, and the renal function has been impaired, but he seemed to have recovered. And now the test when they were done in August, he was hepatitis C RNA positive and hepatitis B surface antigen negative. The patient is asking for liver transplant. So what is the correct advice? And I will start with Professor Altaf Saab here for his comments. Then we'll go to Dr. Zeeshan for the second question and Dr. Farooqi for the third question. Dr. Altaf, this patient is asking for liver transplant. So should we really send him to a transplant unit or advise him otherwise? Thank you, Dr. Asad. I think ke thoda sa premature hai. Abhi hame kuch data pura nahi hai iska ke is waqt test kaise hain. पर्टिकुलरली अगर हम चाइल्ड पी स्कोर और मेल्ट स्कोर कैलकुलेट करना चाहें तो अभी जो सितंबर अक्टूबर के कोई रिपोर्ट्स हमारे पास नहीं है. सो जो दूसरा क्वेश्चन है वो यहाँ पर आता है. सो इन रिस्पॉन्स टू के लिवर ट्रांसप्लांट होना चाहिए या नहीं, आई एम नॉट श्योर एट दिस स्टेज. इसको डायूरेटिक का बहुत हैवी डोज दिया जा रहा है, इसकी हीमोग्लोबिन ड्रॉप हुई है from July to last जो 27th August की report है. So something has happened during this period. So मैं इसका transplant का तो अभी जवाब नहीं दूंगा. मैं इसको कहूंगा कि आपको endoscopy करानी चाहिए और fresh test कराने चाहिए ताकि मैं child pew score और MELD score calculate कर सकूं और anemia की cause मालूम कर सकूं. So मैं इसका स्टूल ऑकल्ट ब्लड करूंगा, एंडोस्कोपी करूंगा, इसका कंप्लीट सीबीसी, और अगर जरूरत हो तो आयरन टीआईबीसी B12 और फोलिक एसिड देखूंगा, आईएनआर देखूंगा, सीरम क्रिएटिनिन दिया हुआ है 1.4 और सोडियम 133, लेकिन एल्ब्यूमिन अब लेटेस्ट हमारे पास नहीं है और बिलिरुबिन हमारे पास नहीं है जो कि जरूरी है स्कोर कैलकुलेट करने के लिए. सो ये डेटा मिसिंग है और जब तक हमारे पास करंट चाइल्ड पी स्कोर और मेल्ड स्कोर ना हो तो हम ट्रांसप्लांट की बात नहीं कर सकेंगे. सो पहले सवाल का जवाब यही है कि वी नीड मोर इन्वेस्टिगेशंस, वी नीड टू लुक एट व्हाट हैज हैपेंड, व्हाई इज हीमोग्लोबिन हैज ड्रॉप्ड. एंड यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट बात आती है कि डीकम्पनसेटेड सिरोटिक्स ये प्रेफरेबल है कि प्राइमरी केयर में मैनेज ना हो,
क्योंकि इनको हेपेटोरीनल सिंड्रोम भी हो सकता है, एसबीपी भी हो सकती है, अपर जीआई ब्लीड भी हो सकती है, और इन सब चीज़ों के लिए हॉस्पिटलाइजेशन और हॉस्पिटल बेस्ड इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत पड़ सकती है। सो ये एक कमेंट था, लेकिन जो पहला सवाल का जवाब है वो मैंने दे दिया है कि वी नीड मोर इन्वेस्टिगेशंस। थैंक यू जी, थैंक यू सर। डॉक्टर जीशान, आर यू विद अस? जीशान, थोड़ी डिस्टर्बेंस आ रही है साउंड में। आपकी जो आवाज आ रही है थोड़ा सा ना शोर आ रहा है जब आप। साउंड कुछ बेहतर हुआ है? अब बेहतर हुआ है। अच्छा जीशान, आपका क्वेश्चन काफी हद तक तो आंसर्ड है। इस सिनारियो में आप कुछ और ऐड करना चाहेंगे कि अल्ताफ साहब ने ये दोनों चीजें ले ली? अभी मैं फारूकी साहब की तरफ भी जाता हूँ, तो यूजुअली डू अगर लेट्स से हम अगस्त में हैं, हम अक्टूबर में नहीं हैं, तो आपके पास ये पेशेंट आता है विद दीज लैब्स इन अगस्त, तो उस वक्त आप क्या डिसीजन होगा, किस तरह से प्रोसीड करेंगे? बेसिकली तो पेशेंट जो है वो डीकम्पेंसेटेड लिवर डिजीज है, उसको एक साइटिस की एपिसोड हुई है और साइटिस उसका ड्रेन हुआ है, तो ये डीकम्पेंसेटेड है। चाइल्ड बी या सी क्लिनिकली वी कैन एंटिसिपेट दैट, स्कोर कैलकुलेट करना बहुत जरूरी है, जैसे कि अल्ताफ साहब ने बताया, उसके लिए प्रीरिक्विजिट हमें पूरे करने हैं। मेल्ड स्कोर हमें करना होता है टू डिसाइड कि ये इंडिकेशन फॉर ट्रांसप्लांट अभी है या नहीं है। But looking into the clinical state of the patient, it is evident that this patient would require transplant. Now the question is when? Are we rushing this patient? जो आप साहब ने जो बताने की कोशिश की है, are we going to rush this patient to a transplant center or we are going to investigate further and optimize this patient before sending to a transplant center? My question is not कि करना है या नहीं करना है। Decompensated liver disease है, अगर उसके पास resources हैं और उसके पास donor है, तो there is no question of not doing transplant. So that would give him a potentially curable option. लेकिन transplant कब करना है is important, and transplant के लिए referral कब करना है, क्योंकि appropriate referral is important. Primary care से अगर आप refer करते हैं patient, अगर आप appropriate time पे refer करते हैं, तो patient का काफी time और resources बच जाता है। For that जो अल्ताफ साहब ने बात की है, that is very relevant कि आपको appropriately investigate करना है, उसको disease को जो है quantify करना है, उसके scores calculate करने हैं और उसकी medical condition को optimize करना है। उन टारगेट्स के अंदर में, आई लुक इनटू दिस केस विद माय रेजिडेंट्स, आई वुड से देम कि भाई सबसे पहला क्वेश्चन जो मुझे बताएं कि सिरोसिस है या नहीं है, दैट इज एविडेंट फ्रॉम द क्लिनिकल हिस्ट्री प्रोवाइडेड। तो क्या ये डीकम्पेंसेटेड है या नहीं है? यस इट इज डीकम्पेंसेटेड, दैट इज अगेन प्रोवाइडेड विद द डेटा कि इसको साइटिस है, ये डायुरेटिक्स हाई डोज डायुरेटिक्स के ऊपर है, इसको किडनी डिसफंक्शन डेवलप हुआ है, तो कुछ इंप्रूव हुआ है डेफिनेटली विद द मैनेजमेंट, लेकिन ही डिड डेवलप किडनी डिसफंक्शन, सो इट इज अ डीकम्पेंसेटेड सिरोटिक। Now come the questions के इसके स्कोर्स कैलकुलेट करें ताकि आप इसको जो है वो प्रायोरिटाइज करें कि इसको आपने ट्रांसप्लांट करना है, एंड फॉर दैट वी नीड मोर डेटा एंड मोर इन्वेस्टिगेशन टू कैलकुलेट दोज, एटलीस्ट जो आपके पास अवेलेबल हो, मेल्ड स्कोर और जो है सीटीपी स्कोर अवेलेबल हो, एंड देन इस पेशेंट्स को आपने देखना ये भी होगा कि एचसीसी सर्विलेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी सिरोटिक है, बिफोर सेंडिंग इनटू एनी ट्रांसप्लांट सेंटर वी शुड बी नोइंग द पेशेंट HCC के साथ है या विदाउट HCC, क्योंकि अगेन दैट प्रायोरिटाइजेशन इन एनी ट्रांसप्लांट सेंटर वुड बी विद द पेशेंट्स विद HCC और विदाउट HCC, ऑपरेबल और इनऑपरेबल और क्यूरेटिव और नॉन क्यूरेटिव। तो ये सारी चीजें जब आप पेशेंट सिरोटिक पेशेंट्स अगर आप प्राइमरी केयर में देख रहे हैं, तो यू हैव टू बी एट दैट एक्सपीरियंस लेवल कि इन चीजों को आप एंटिसिपेट भी करें और इनको आप जो है प्रायोरिटाइज भी करें। सो फॉर That, और फिर क्योंकि कोमोबिड कंडीशंस हैं, आप जनरल प्रैक्टिशनर से बात कर रहे हैं, तो वो डायबिटीज भी मैनेज कर रहे हैं, वो हाइपरटेंशन भी मैनेज कर रहे हैं, तो दैट हैज टू बी ऑप्टिमाइज्ड एज वेल। ग्लिमेप्राइड विद डीकम्पेंसेटेड लिवर डिजीज, किडनी डिसफंक्शन, आई वुड बी वेरी हैप्पी विद दैट।
ट्रीटमेंट नो मैटर व्हाट वुड बी द ए1सी ऑफ दैट पेशेंट. तो डायबिटीज कंट्रोल ऑप्टिमाइज करना, हाइपरटेंशन जनरली जब डीकम्पनसेट करते हैं तो इतना प्रॉब्लमेटिक नहीं होती. मोस्ट ऑफ दीज पेशेंट एक्चुअली आर हाइपोटेंसिव और लोअर नॉर्मल रेंज ऑफ बीपी, बट दिस कोमॉर्बिड कंडीशंस जो हैं उनको भी आपको ऑप्टिमाइज करना होगा बिफोर सेंडिंग टू ट्रांसप्लांट. तो इन्वेस्टिगेट फर्दर करना है हमें, डायबिटीज किधर स्टैंड कर रही है, हाइपरटेंशन किधर स्टैंड कर रही है, ऑर्गन डिसफंक्शन कितने हैं, स्कोर्स क्या हैं इस पेशेंट के. तो ऑल दीज थिंग्स मैटर फॉर सेंडिंग दिस पेशेंट टू एनी ट्रांसप्लांट सेंटर. थैंक यू वेरी मच ईशान. सो जस्ट लास्ट क्वेश्चन फ्रॉम आवर साइड एंड देन वी विल बी ओपन फॉर जनरल डिस्कशन. डॉक्टर फारूकी, हमने इसकी एंडोस्कोपी की, हमने बैंड लगेशन कर दी एंड लेट्स अज्यूम कि स्कोर्स दे द लैब्स हैव नॉट डिटेरियोरेटेड. सो क्रिएटिनिन क्लीयरेंस इज अबव 30 मिल्स पर मिनट एंड पेशेंट इज अदरवाइज वेल. एसआईटीज इज रीजनेबली कंट्रोल्ड ऑन डायूरेटिक. जो डोज एडजस्टमेंट अल्ताफ साहब ने बताई कि उस हिसाब से हमने कर दी. तो इस सिनारियो में आप क्या रिकमेंड करेंगे अगर हम देन यू नो वी टेक द चांस टू ट्रीट हेपेटाइटिस सी, इफ यस देन व्हाट वुड यू रिकमेंड, व्हाट एंटीवायरल ट्रीटमेंट यू विल रिकमेंड एंड व्हाट फॉलो अप यू विल बी रिकमेंडिंग टू दिस पेशेंट. थैंक यू असद. सलाम टू जीशान एंड अल्ताफ साहब. वेल इस आंसर पे आने से पहले एक या दो मिनट में लेना चाहूंगा, चूंकि हम ये प्राइमरी केयर फिजिशियन के सेटिंग में हम डिस्कशन कर रहे हैं. तो वी जस्ट गोइंग टू द बेसिक्स के अगर प्राइमरी केयर फिजिशियंस में जब इंटरफेरॉन का इरा था तो हमें जो इम्पोर्टेंस चाहिए जिस चीज को हम देख रहे होते थे तो पेशेंट्स का जीनोटाइप होता था, ठीक है, और इसके बाद फिर लिवर स्टेटस होता था. आज विद हैविंग दिस डीएज विद अस हम करते क्या है कि लिवर स्टेटस इज द प्राइमरी डिटरमिनेंट फैक्टर. तो अगर आपके पास पेशेंट आता है तो हम कैटेगराइज देम, उनको करते हैं कि वो नॉर्मल लिवर है या सिरोटिक्स है, और सिरोटिक्स में चाइल्ड क्लास ए विदाउट एनी हिस्ट्री ऑफ प्रायर डीकम्पेंसेशन, तो ये सबसे इजी ग्रुप होता है. ये जो हमारा पेशेंट है दिस इज दी बाय ऑल मींस इट इज सिरोटिक, और क्योंकि इस वक्त हमें ये नहीं पता कि इसके चाइल्ड क्लासिफिकेशन क्या है, लेकिन एटलीस्ट ये तो है कि अगर ये चाइल्ड क्लास ए भी है तो देयर इज अ प्रायर हिस्ट्री ऑफ डीकम्पेंसेशन जब इसको एसाइटिस हुई थी और इसको ड्रेन भी हुआ था. जिस तरह अल्ताफ साहब ने कहा था कि हमें मेट स्कोर सीटीपी चाहिए कि हमें पता चल जाए कि चाइल्ड क्लास बी या सी है, तो सिरोटिक्स को मैनेज करने के लिए होता ये है कि हमारे पास दो कैटेगरीज हो जाती है कि चाइल्ड क्लास ए विद प्रायर हिस्ट्री ऑफ डीकम्पेंसेशन जिस तरह ये था, या फिर चाइल्ड क्लास बी और सी. जब हमारा बी या सी आता है तो फिर वो मेल्ट स्कोरिंग की बात हुई, मेल्ट स्कोरिंग लेस देन 2019 तक है एंड इफ देयर इज नो एचसीसी तो फिर यस वी कैन गो फॉर दी एंटीवायरल ट्रीटमेंट, लेकिन अगर 18 या 20 से ज्यादा है तो वी गो फॉर दी ट्रांसप्लांट अगर फैसिलिटी भी है और अफोर्डेबिलिटी है फॉलोड बाई दी एंटीवायरल ट्रीटमेंट. ये जो इंडिकेशंस थी कि अगर ये अफोर्डिंग भी है और ट्रांसप्लांट भी करना चाह रहे हैं, तो एक वर्कअप में मैं एक और भी चीज ऐड करना चाहूंगा कि अल्ट्रासाउंड अगर जो कोई एसओएल नहीं बता रहा, अल्फा फीटो प्रोटीन नॉर्मल है, लेकिन इस दिस पर्टिकुलर पेशेंट्स में मेल्ट स्कोर अगर इसका 18 या इससे बिलो है, हमने ट्राइफिजिक सीटी करना होगा कि आया कोई सस्पिशियस लीजन तो नहीं है, एचसीसी तो नहीं है. अगर एचसीसी होगा तो ट्रांसप्लांट पहले होगा, ट्रीटमेंट उसके बाद करेंगे, नहीं होगा तो ट्रीटमेंट पे सोच सकते हैं. ये तो एक छोटी सी चीज थी या एक बैकग्राउंड था. एंड अगेन एंडोर्सिंग व्हाट अल्ताफ साहब सेड कि चाइल्ड क्लास बी और सी शुड बी ट्रीटेड इन एक्सपीरियंस्ड सेंटर. ये प्राइमरी केयर सेटअप में तो ये ट्रीट नहीं करना चाहिए, और इवन एक्सपीरियंस्ड सेंटर में भी देयर शुड बी इजी एक्सेस टू लिवर ट्रांसप्लांट्स एंड ड्यूरिंग ट्रीटमेंट वेरी क्लोज मॉनिटरिंग चाहिए होती है, क्योंकि एनी टाइम वी अगर डिस्टोरियोट करते हैं कंडीशन वी स्टॉप द थेरेपी एंड वी कैन गो फॉर ट्रांसप्लांट. वेल अगर ये पेशेंट स्टेबल है जिस तरह आपने कहा, और अभी उसकी एसाइटिस भी ड्राइड अप हो गई है, बाकी भी उसके डायबिटिक स्टेटस तमाम चीजें सही हैं, तो यस, और ऑफकोर्स उसमें ये है कि कोई एसओएल वगैरह भी नहीं है,
और हम प्री ट्रांसप्लांट ट्रीटमेंट पे सोच रहे हैं, अगरचे जहाँ लाइव डोनर ट्रांसप्लांट हो तो वहां पे अमूमन वी कैन गो फॉर द ट्रांसप्लांट इवन फॉलोड बाय ट्रीटमेंट। तो ऐसे कंडीशंस में वेल नोन ट्रायल है एस्ट्रल 4 ट्रायल तक कि जहाँ पे तीन आर्म्स देखें ये तो कर लें कि प्रोटीएज इनहिबिटर्स आर कॉन्ट्रा इंडिकेटेड इन डी कॉम्पेंसेटेड सोर्सेस, ये तो एक बेस लाइन है जो कि हमें हमारे इलम में होना चाहिए। तो ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस हेयर इज जो हमारे पास भी अवेलेबल है सॉफ्ट वेल्पा विद और विदाउट रायबा। एस्ट्रल ट्रायल में हुआ क्या था कि उन्होंने तीन आर्म्स कंपेयर किए थे जहाँ पे उन्होंने सॉफ्ट वेल को विदाउट रायबा 12 वीक्स दिया, फिर सॉफ्ट वेल एंड रायबा को 12 वीक्स दिया और सॉफ्ट वेल विदाउट रायबा 24 वीक्स दिया। तो रिकमेंडेशंस या गाइडलाइंस ये हैं कि अगर पेशेंट रायबा टॉलरेट करता है तो सॉफ्ट वेल रायबा को आप 12 वीक्स देंगे, डिपेंडिंग अपॉन द बॉडी वेट लेस देन 75 kg है तो फिर आप इसको 1000 मिलीग्राम रायबा, अदरवाइज मोर देन 75 1200 मिलीग्राम देते हो। अगर कभी पेशेंट चाइल्ड क्लासी है और आप समझते हैं कि शायद ये इतनी रायबा की इनिशियल डोज टॉलरेट नहीं कर पाएगा तो विद वेरी आई मीन क्लोज मॉनिटरिंग यू कैन स्टार्ट फ्रॉम द 600 मिलीग्राम एंड बिल्ड अप टू द टॉलरेबिलिटी, दिस इज द बेस्ट ऑप्शन। लेकिन अगर आपका पेशेंट रायबा को टॉलरेट नहीं कर पा रहा या आई वंडर उसका एज भी ऑलरेडी लो है और अगर हम कोई और काज मालूम नहीं कर पाए और दिस इज द बिकॉज ऑफ द क्रोनिक लिवर डिजीज उसका ये एज भी कम है या मे बी के इसको पोर्टल हाइपरटेंसोगैस्ट्रोपैथी है एज भी नीचे जा रहा है तो प्रॉब्ली रायबा की टॉलरेबिलिटी विल बी एन इशू ओवर हेयर। तो ऐसे कंडीशंस में द अल्टरनेट ऑप्शन विल बी सॉफ्ट वेल फॉर 24 वीक्स। एस्ट्रल ट्रायल में यही हुआ था कि दीज रिजीम्स वर दी इन दिस वे, तो इस कंडीशन में वी विल बी गिविंग ideally soft well rayba for 12 weeks. If the patient is intolerant for the rayba, then soft well for 24 weeks. Lekin jis tarah ke hum non-cirrhotics mein, normal liver mein, hum after 12 weeks ek PCR karte hain, agar wo negative hota hai, hum kehte hain ki SVR 12 is achieved. Aur uske baad, phir mostly hum us patients ka baaki PCR wagaira nahi karte. Lekin this is a cirrhotic patient. The patient needs surveillance. One is the repeat PCR at 24 weeks, and even then, we have seen that these patients later relapse bhi karte hain, so PCR will be needed for after 12 months and then maybe yearly. Lekin most important ye hai ki well hum inka PCR negative bhi karein, PCR active infection bhi ho jaye, still the risk of HCC is there. So jo routine surveillance hoti hai HCC के लिए with the alpha fetoprotein and ultrasound initially ये हम करते जाएंगे। This patient is in child class B or C लग रहा है, तो इसमें at least 3 monthly or 6 monthly definitely, लेकिन 3 monthly चाहिए for the initial 1 year. उसके बाद अगर stable रहता है, तो then we can extend this duration to 6 months. बाकी endoscopies वगैरह जितने भी चीजें हैं, वो इसमें करनी होंगी। एक चीज ये है कि ये patient मेटाबॉलिक लिवर है, ये डायबिटिक भी है और इस पेशेंट सिरोटिक भी है, तो इस पेशेंट्स में जब हम इसको ड्रग देंगे, एंटीवायरल देंगे, तो ड्रग इंड्यूस्ड एंटीवायरल इंड्यूस्ड डिली भी एक चांस होता है। ये पेशेंट्स और भी ड्रग्स पे है, तो इस वजह से ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस का भी हमें ख्याल रखना होगा और बड़ी क्लोज मॉनिटरिंग चाहिए होगी। दिस इज इन द नटशेल कि हमारे पास क्या ऑप्शन है और कैसे जाएंगे। थैंक यू for a very elaborate answer. यहाँ पे दो questions arise होते हैं जो कि मैं उसके views लूँगा। नदीन तेहामी is with us from UK, उनका perspective, और काशिफ मलिक साहब I've seen from Sheikh Zayed Hospital who is the head of department there. एक तो question आप दोनों से ये है कि किस melt sodium के ऊपर आप transplantation का referral consider करते हैं, ये मुझे chat पे share हुआ है। और एक फारूकी साहब ने बात की कि इस पर्टिकुलर पेशेंट में जो कि डीकम्पनसेटेड सिरोटिक है, अल्फा फीटोप्रोटीन इज 3.8 इफ आई रिमेम्बर, और अल्ट्रासाउंड पे देयर वाज नो एसओएल, बट ही वुड थिंक अबाउट डूइंग अ ट्राईफेजिक सीटी स्कैन। तो नदीम एंड काशिफ आप दोनों से ये है कि मुझे क्विक कमेंट्स चाहिए कि आप मेल्ट के बारे में क्या राय रखते हैं और सीटी स्कैन क्या आप रूटीन में करवाएंगे इन पेशेंट्स का। जी नदीम,
Dr. Nadeem Tehami, are you with us? Assalamu alaikum ji. Sorry. Hello. Ji Nadeem. Did you get my question? Assalamu alaikum. जी नहीं मैंने आपका सवाल सुन लिया मैं जो है पहले आई थिंक आई कम्प्लीटली एग्री जो पहले तीन आंसर्स दिए गए मेल देखिए हमारा और आपका थोड़ा सेटअप डिफरेंट है क्योंकि हमारे में तो वी हैव आवर पेशेंट्स हैव टू वेट जो पेशेंट्स ने कुछ उनको छः से साल भी लग जाता है ट्रांसप्लांट लिस्ट पे तो इसलिए हम तो कोशिश करते हैं कि जल्द से जल्द रेफर कर दिया जाए मेल 15 तक का इंतज़ार नहीं करते और कोशिश करते हैं 11-12 पे जो उनका ट्रांसप्लांट असेसमेंट जो प्रोसेस है जो कंसिडरेशन है जो तमाम एकोस स्कैन्स वगैरह वो तमाम चीज़ें शुरू करा दी जाएं अब थॉरो वर्कअप के लिए ऑब्वियसली जो स्कैनिंग है अगर इफ़ यू गॉट एनी डाउट और एनी कंसर्न देन इट्स प्रॉब्ली आइडियल टू हैव अ क्रॉस सेक्शन इमेजिंग उसमें आप सीटी स्कैन अगर आप अवेलेबिलिटी है करवा सकते हैं तो यकीनन करा लेना चाहिए वरना अदरवाइज जो ट्रांसप्लांट सेंटर होगा वो करवा लेगा सोडियम जो है वो अगर आप इंडिपेंडेंटली भी देखें तो अगर इंडिपेंडेंटली इज ऑल्सो इंडिपेंडेंट प्रेडिक्टर है मोर्टेलिटी का इन पेशेंट विद सिरोसिस तो आई गेस आप जब सोडियम के साथ अगर उनको होता है तो यू एसेंशियली एंड अप एडिंग एटलीस्ट 10 टू द एक्चुअल मेल्ड स्कोर क्रॉस सेक्शन इमेजिंग आई वुड से यस थैंक यू नदीम नदीम इज अ रेनाउंड गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट फ्रॉम यूके सो वी हैव हिज व्यू काशिफ आप क्या कहना चाहोगे शेख जायद में यू आर सीइंग अ लॉट ऑफ पेशेंट यू हैव अ लिवर ट्रांसप्लांट सेंटर देयर एज वेल अस्सलाम वालेकुम थैंक यू असद एक्चुअली यही बात जो मेल्ट वाली बात है नदीम इज राइट कि ये जरा कम पर लेते हैं हमारे यहाँ यूजुअली हम 16 एंड अबव को जो है हम कंसिडर करना शुरू करते थे जो मेल्ट का था और जैसे मेल्ट सोडियम का जैसे नदीम ने कहा कि हम उसमें 10 ऐड कर सकते हैं उस हवाले से देख के हम वो कब उसमें देखा जा सकता है तो उसमें तो कोई ऐसी कोई बात नहीं है दूसरी चीज जो हमारे जो आपने क्रॉस सेक्शनल स्टडी की बात की है उसके बारे में यस हमारे यहाँ पर ये होता है कि हमारे पास जो हमारे प्राइमरी केयर फिजिशियंस हैं इनके पास जो लोग बैठे हैं अल्ट्रासाउंड वगैरह समटाइम उस क्वालिटी की नहीं होती है और समटाइम हम उस पर स्टार्ट कर देते हैं जैसे डॉक्टर फारूकी ने कहा कि जैसे चाइल्ड बी और सी को जो है ये टर्शरी केयर सेंटर्स में जहाँ पे हो उसमें चेक किया जाए तो क्रॉस सेक्शनल स्टडीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन आवर सेटअप बिकॉज अगर हमारी अल्ट्रासाउंड की जो क्वालिटी अगर वो कम्प्रोमाइज होती है तो हम बहुत से ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको अर्ली एसीसी भी हो तो हमने देखा है हमारे पास जब वो आते हैं तो ऑलरेडी ऑन ट्रीटमेंट होते हैं फिर डीएस तो उनमें फिर बड़ा प्रॉब्लम हमें बन जाता है कि वो उनको पहले अगर चेक किया हो और एसीसी को ट्रीट किया हो तो यस आई विल गो फॉर क्रॉस सेक्शनल स्टडीज इन दिस पेशेंट्स अगर उनका सिरोटिक लिवर है एलएफटीज डीरेंज हो रहे हैं और मुझे जो है अल्ट्रासाउंड के ऊपर अगर कोई भी डाउट आएगा तो अल्फा फीटो प्रोटीन्स एंड क्रॉस सेक्शन स्टडीज हम करवाते हैं लेकिन नॉट मतलब वेरी फ्रीक्वेंटली अगर वो हमने करवा लिया 6 महीने साल पे जाके अगर कोई डिटरियरेशन लगे तो तब उनको लेते हैं उस पे थैंक यू काशिफ देयर इज आई हैव अनदर क्वेश्चन ऑन चैट आई विल आस्क प्रोफेसर अल्ताफ आलम बिफोर वी मूव ऑन टू नेक्स्ट केस डॉक्टर अल्ताफ क्वेश्चन ये है कि इस पेशेंट का हम ट्रांसप्लांट के लिए कंसीडर कर रहे हैं एंड As he's being, he's waiting for transplant. His PCR is positive. So, would you consider treatment, antiviral treatment for this patient pre-transplant, or आप बाद में करना चाहेंगे? जी, ये फारूकी साहब already इसको touch कर चुके हैं. अगर इसका MELD score less than 18, child P score 10 to 12 से कम है, तो certainly we will treat. ट्रीटमेंट का एडवांटेजेस यहाँ पर ये होंगे कि इवन इफ ही गेट्स लिवर ट्रांसप्लांट ही विल गो इनटू ट्रांसप्लांट विद अ नेगेटिव वायरस नंबर टू ही मे इम्प्रूव एंड इन आर सेटअप ही इफ ही इम्प्रूव्स ही विल नॉट रिक्वायर ट्रांसप्लांट ही इज नॉट ऑन अ लिस्ट लाइक इन द वेस्ट फॉर डिसीज डोनर लिवर ट्रांसप्लांट सो इफ ही इम्प्रूव्स फॉर विच देर इज 20-30% चांस इसका चाइल्ड पी स्कोर मेल्ड स्कोर इम्प्रूव करता है तो ही मे नेवर रिक्वायर ट्रांसप्लांट ही 60 इयर्स ओल्ड सो अनदर 10 12 इयर्स 15 इयर्स ही मे सर्वाइव विदाउट हैविंग अ लिवर ट्रांसप्लांट सो यस इफ द कंडीशंस आर मेट मेल्ड स्कोर और चाइल्ड पी स्कोर गाइडलाइंस के मुताबिक कम है तो सर्टनली ट्रीट करना चाहिए बिफोर ट्रांसप्लांट लेकिन अगर मेल्ड स्कोर इसका मोर देन 18 और चाइल्ड पू स्कोर मोर देन 12 है
So there is no point in wasting time. Go for transplant and treat later. Thank you. Thank you, sir. So I'll quickly move on to the next case. Uske baad phir we'll have still time for question and answer. So let me share my screen. Uzair, can you see my? Yes, sir. But not in the yes no. Dr. Oj, you will be presenting this case. Sir. The case two shows a 45-year-old female. She has a history of chronic hepatitis B. She has been on tablet tenofovir disproxil fumarate 300 mg once daily since May 2017. Treatment compliance is good. Currently, there is no active tissue. She is non-diabetic and non-hypertensive. Her ALT has been normal throughout the treatment. On examination, abdomen is soft and non-tender. Family history, her younger brother had carcinoma lung. Her fibroscan was done in 2017. It was F2, F3 Metabolic score. Ultrasound, chronic liver disease, no ascites or splenomegaly, done in 2019. Her lab investigations were in 2015, her HBE antigen was negative. Anti-HBE was positive, and the quantitative HBV DNA by PCR was given as below. In 2016, the quantitative PCR was also detected. In 2018, it was not detected. In 2019, her HP was 9.7, TLC 5.2, platelets were 602, creat was 0.56, bilirubin 0.3, AST, ALT were 23 and 26, respectively. Alkaline phosphatase was 56 and gamma GT was 14. In 2020, her bilirubin was 0.5 and AST, ALT, creat was 0.5, bilirubin was 0.2, and AST, ALT were 25, 21, and alkaline phosphatase was 66, and gamma GT was 13, and her HPV DNA by PCR was less than 20 international units per ml. The questions are, should we continue TDF? If yes, then for how long? How frequent should we follow her in OPD? And the third question is HCC surveillance of relevance here? There is family history of carcinoma lung. Is this important? Thank you. Thank you. Thank you, Dr. Oj. So we have this 45-year-old lady who is on TDF since 2017. When she started treatment after 2017, twice HBV DNA was checked and the virus was not detected. There is no family history of HCC, but the younger brother had CL lung. And in 2017, I don't have liver stiffness values, but fibroscan showed F2, F3. Ultrasound is normal. Latest LFTs are absolutely normal. Serum creatinine is normal. So, Zeeshan, main pehle aap se shuru hoonga about continuing TDF in this patient. And if yes, how long do you foresee that we should be keeping her on treatment? That's an interesting case because the question of E antigen negative patient to begin with, how long to treat remains unanswered in the guidelines. Most of the guideline would say that you should treat indefinitely. But yes, there are some markers on which we can, if we are forced to stop, because in our setup, the patients are paying for their treatment, and how long they can continue the treatment remains a question. In Asian setups, most of the countries, we do stop treatment at some time on the patient's request. So at time, most of the patients do stop treatment in our case, and the studies recently have shown that many of them do have recurrence as well once they stop the treatment.
So that remains unanswered because there is no concrete evidence on which we can make, but there are certain markers on which we can base make our safe decision to stop. And then there are certain rules to follow when we stop these patients on the antiviral therapies. Remember, this patient to begin with was antigen negative and THBE positive. And he was probably in early cirrhotic child cirrhosis because F2, F3, there was significant fibrosis was present, though it was not F4. But it has certain degree of fibrosis. But since last 3 years, that has not been repeated, and quantitative value of the liver stiffness is not available to compare with the previous. But good thing is that there weren't any ALT flares in between what is reported, that most of the time ALT AST was the normal when we presume that he have responded to the treatment. The rules to stop the treatment, what the guidelines say when we are asked to stop, that is one thing. It has to be from the patient perspective that they want to stop it. And if we are going to stop it, then there should be 3 negative PCR at least 6 months apart. That is one condition. ALT, AST should remain throughout normal. There shouldn't be a fluctuating ALT, AST in that period. So these are 2 conditions that has to be met. If there is, in this case, because it was zero, there is a question of zero conversion because it was already HBE antigen negative to begin with. So that is one other option in the antigen positive patient, which is the marker. And once we make a decision to stop it after 3 PCRs, at this point, we are not going to, we will wait for 6 months and then we'll get the PCR repeated. And if the third PCR comes negative, then we can, this patient should be followed for LFTs every 3 months and PCR every 6 months to look for the any flare of the post stopping, after stopping this antiviral therapy, and he should be restarted to the treatment based on the same guidelines to, as a new patient starting the therapy. So at this point, I would like to repeat the PCR and get the again meld in the child scoring and the appropriate labs for that, so that I can follow this patient over a period of time. And I would like to repeat the liver stiffness scores as well. So I would follow that. If that there is, I anticipate that there should be some improvement in that. This is what we see after the treatment. There's some improvement in the liver stiffness scores. Thank you. Thank you, Zeeshan. Moving on to question number 2, I'll request Professor Kashif. I hope he's still with us. How frequently we should be following this patient in our outdoor? Kashif, you, Zeeshan has partly answered. Aap ispe kya kuch kehna chahenge? जो पहला क्वेश्चन है उसमें जीशान इज राइट, लेकिन उसमें देखें जो एचबी कब आपने ट्रीटमेंट स्टॉप करनी है उसके लिए रूल ये है कि आपका सरफेस एंटीजन नेगेटिव हो जाए. ई एंटीजन नेगेटिव डिजीज है, द गोल्ड स्टैंडर्ड इज कि अगर सरफेस एंटीजन नेगेटिव होगा देन यू कैन कंसिडर के इसमें ट्रीटमेंट स्टॉप की जाए. जीशान इज राइट कि हमें बहुत से डिफरेंट किस्म की गाइडलाइंस हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि स्टॉप किया जाएगा. रिसेंटली पीएसएच में भी लेक्चर्स हुए, उसमें भी ये बताया गया कि वो डिबेट थी कि जी कब स्टॉप करनी चाहिए कब नहीं करनी. आवर पर्सनल एक्सपीरियंस इन आवर सेटअप ये है कि जिन लोगों को भी हमने स्टॉप किया है उनमें मेजोरिटी में जो है ये वापस रिलैप्स हुआ है. तो ऐसे पेशेंट्स जो कि जिनकी कंप्लायंस बेहतर है और जो फॉलो अप कर सकते हैं उनमें तो आप ये कर सकते हैं कि ट्रीटमेंट स्टॉप करें, मंथली एलएफटीज करें फॉर 3 मंथ्स, 3 मंथ्स के ऊपर पीसीआर चेक करें. इफ दैट इज नेगेटिव तो फिर आप उसको स्टॉप रखें, अगर पॉजिटिव हो जाता है तो रीस्टार्ट करना ट्रीटमेंट. और अगर उसका 3 मंथ्स पे हो रहा है तो सेकंड, जैसे जीशान जैसे कहा कि 3 पीसीआर नेगेटिव आपको मिलते हैं तो आप समझ लें कि आपकी सीरो कन्वर्जन होगी. ये इसमें तो ये है. तो अगर आप मुझसे कहेंगे कि इस पेशेंट में क्या करो, शी इज 45, शी इज हैविंग F2 to 3, personally I would like to continue with the treatment because mujhe ye dar hai ki agar jaise abhi iska dobara fibroscan nahi hua to agar main wo karta relapse ho jaye ya kuch hoga to agar wo F4 mein chali jayegi to hamare liye problem banegi. To primary care physicians ke liye ye hai ki wo is pe decision nahi lenge because patient follow up nahi karta to usme hai. Agar ho to kisi tertiary care center mein bhej dein jahan wo follow up kar le aur usme wo kiya jaye, otherwise one should continue with the treatment. This is my opinion. सेकेंड आपने कहा कितने फ्रीक्वेंटली बुलाएंगे,
इनमें बेसिकली टीडीएफ पे है, तो थोड़ा सा हमें किडनी की तरफ भी देखना है। अगर तो पेशेंट स्टेबल है, सब कुछ है, तो 6 मंथ्स पे भी फॉलोअप किया जा सकता है हमको, और ईयरली फॉलोअप तो मस्ट है इनका, जिसमें इनकी अल्ट्रासाउंड भी होनी चाहिए, इनके अल्फा फीटोप्रोटीन्स देखने चाहिए बी के साथ, और बाकी जो रूटीन टेस्ट हैं। तो हमारी जो स्ट्रेटजी है वो यही है, 6 मंथ्स to 1 year, डिपेंडिंग अपॉन के पेशेंट्स कहाँ से आ रहे हैं। तो 1 year बेसिकली हमारा जो है, ज्यादातर पेशेंट्स को हम बुलाते हैं जो कि जिनकी कंप्लायंस बेहतर है। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू काशी। डॉक्टर फारूकी, असद यहाँ पे एक पॉइंट शेयर कर दूं, जो काशिफ कहना चाह रहे हैं कि जो ऑन ट्रीटमेंट कंटिन्यू कर रहे हैं वो फॉलोअप ईयरली या 6 मंथली हम कर रहे हैं, अगर स्टॉप कर रहे हैं, काशिफ ने जो बात डिफरेंट की थी दैट वाज के 1 मंथली वो एफटीज और 3 मंथ्स के ऊपर वो करवा रहे हैं। सो देयर आर टू डिफरेंट आंसर्स फॉर टू डिफरेंट सिनेरियोस, वन वी आर कंटिन्यूइंग द ट्रीटमेंट, वन वी आर स्टॉपिंग द ट्रीटमेंट। एग्जैक्टली, थैंक यू डॉक्टर फारूकी। इस पेशेंट में आप कितने वरी होंगे एचसीसी के लिए, और आपकी सर्वेलेंस स्ट्रेटजी क्या होगी? एंड हिज हर ब्रदर प्रोबेबली डाइड ऑफ, इफ आई एम राइट, ऑफ सीएल लंग एट अ यंग एज, तो इज इट ऑफ रेलेवेंस हियर? जी सर, म्यूट है फारूकी साहब, आप म्यूटेड हैं, सॉरी। ओके, थैंक यू वेरी मच, अनदर गुड केस। वेल ये इम्पोर्टेंट है, अगरचे वो है कि अगर जिस जहाँ पे फैमिली में लिवर कैंसर हो तो वो तो डायरेक्टली रिस्क को रिलेट करता है, लेकिन इवन नॉन हेपेटिक मैलेग्नेंसीज भी जीनेटिक्स, क्योंकि वी नो के मैलेग्नेंसी में सिर्फ इटियोलॉजिकल काज नहीं है, जीनेटिक प्रीडिस्पोजिशन भी होती है। तो अगर यहाँ पे सीएल लंग से उसका एक बाई फोर्थ हुआ है तो ये भी वरिंग एक सॉर्ट ऑफ रिस्क, रिलेटिव रिस्क फैक्टर है, तो इसमें वरिंग मेरी होगी। लेकिन ये है कि वो सी लंग आया, उसकी स्ट्रोलॉजी क्या थी, या वो कोई दिस इज अ पॉसिबिलिटी कि इवन एच सी विद लिवर मेट्स हो, वो भी जो है ना, क्योंकि वेग से टर्मिनोलॉजी है, लेकिन स्टिल यहाँ पे फैमिली हिस्ट्री है मेलेग्नेंसी की, तो यस here we should be worried about ki aya ye patients develop na kar paaye, ek to meri ye is pe hogi. Dusri cheez ye main thoda sa add on karna chahunga jo ki Zishan bhai ne bada zabardast sum up kiya aur usko jo hai na add on kiya Kashyap bhai ne, ki iska jo humne 2017 mein jo fibroscan hamare paas available tha, to isne mere khayal mein F2 F3 likha tha, ye already antiviral pe ye patient रह चुकी है, तो होप ये है कि मे बी के उसके फाइब्रोसिस लेवल कुछ नीचे भी आ गया हो। हम देख लेते हैं कि जहाँ पे one year, two years, or more than two years एंटीवायरल पे हो तो फाइब्रोसिस नीचे आ सकती है, पॉसिबिलिटी है। तो अगर हम स्टॉप करने का इरादा रखते हैं तो एक तो हमें ये भी पेश नजर रखना होगा कि हमारी फाइब्रोसिस F3 से नीचे आ गई है, क्योंकि अगर F2 से above fibrosis है तो इसमें stopping will be a very sorts of challenging. We know that कि अगर आपकी significant fibrosis है, even cirrhotic, frank cirrhotic ना भी हो, तो lifelong antiviral is warranted. तो ये एक थोड़ा सा मैं add करना चाह रहा था, तो ये एक चीज होगी। बाकी तमाम हेपेटाइटिस बी के मरीज, चाहे वो PCR नेगेटिव भी हो जाए, देखें HCV के जो मरीज हेपेटोमा डेवलप करते हैं वो थ्रू सिरोसिस डेवलप करने के बाद हेपेटोमा की तरफ जाते हैं, हेपेटाइटिस बी में ये सिरोसिस को बाईपास करके डायरेक्टली हेपेटोमा भी कास करते हैं, तो डेफिनेटली इट्स अ रिस्क फैक्टर, और रिस्क फैक्टर्स हमने देखा है कि हेपेटाइटिस बी में HCV से ज्यादा है। हम इसलिए ज्यादा HCV पॉजिटिव HCC देखते हैं कि हमारा HCV पेशेंट्स का नंबर ज्यादा है, अदरवाइज प्रीडिस्पोजिशन हेपेटाइटिस बी में ज्यादा है। थैंक यू वेरी मच। इसी केस पे लास्टली मैं अल्ताफ साहब का से एक चाहूंगा टू सम अप दिस केस, और एक चीज की क्लियरेंस चाहूंगा फ्रॉम डॉक्टर अल्ताफ के, फीमेल्स में वो ALT वैल्यू को कैसे देखते हैं, और थोड़ा सा हमारे जो पार्टिसिपेंट्स हैं इनको गाइड करेंगे, क्योंकि ये भी एक है कि फीमेल में 19 गाल्वन है ALT,
इनका ALT 23 और 25 था ऑन टू ओकेजंस पिछले जो रिपोर्ट्स थी. जी डॉक्टर अल्ताफ जी, थैंक यू. लास्ट क्वेश्चन का मैं पहले जवाब दूंगा. ASLD ने आज से 4 साल पहले 19 और 25 फिक्स किया था, 19 फॉर फीमेल्स एंड 25 फॉर मेल्स, जो उन्होंने 2018 में चेंज कर दिया, 25 और 35 कर दिया. सो नाउ 25 ALT इज नॉर्मल इन लेस देन 25 इज नॉर्मल इन फीमेल्स और 35 इन मेल्स. बाकी दुनिया इस बात को नहीं मानती, ये सिर्फ अमेरिकन गाइडलाइंस में है. यूरोपियन और इंग्लिश गाइडलाइंस में अब भी ALT अकॉर्डिंग टू लैब वैल्यूज चल रही है, जैसे हमारे चल रही है. तो हमारा सिस्टम वही है जो हम इंग्लिश सिस्टम या यूरोपियन सिस्टम को फॉलो कर रहे हैं. जहाँ आई जस्ट सम अप दिस केस के बेस लाइन इसका F2, F3 जो था, ये मुझे वरी कर रहा है. पहली बात तो ये है कि F2 और F3 के दरमियान हमें क्लियर कट होना चाहिए था कि F2 है या F3 है. F3 F4 को पर्टिकुलरली प्राइमरी केयर में E-antigen negative disease का कभी इलाज ना रोकें, इट इज फॉर लाइफ. गाइडलाइंस क्या कहती हैं? एडवांस्ड फाइब्रोसिस या सिरोसिस, यानी F3 F4 लाइफ लॉन्ग ट्रीटमेंट है. F1 F2 अगर है आपका फाइब्रोसिस बेसलाइन पे, तो आप कर सकते हैं लाइफ लॉन्ग ट्रीटमेंट. और मैं प्राइमरी केयर फिजिशियंस को ये गाइड करूंगा कि वो कंटिन्यू करें, बिकॉज अदरवाइज इफ दे स्टॉप ट्रीटमेंट तो उनका फॉलो अप बहुत क्विक होना चाहिए, एवरी मंथ फॉर 12 मंथ्स एंड देन एवरी 3 मंथ्स फॉर द नेक्स्ट ईयर एंड देन मूविंग ऑन एवरी 6 मंथ्स फ्रॉम देयर ऑन. सो ये बहुत टफ है और बहुत सारे टेस्ट करने पड़ेंगे, इंक्लूडिंग हेपेटाइटिस बी DNA, जो कि बहुत एक्सपेंसिव हो जाएगा. सो मेरा मशवरा ये है कि प्राइमरी केयर में E-antigen नेगेटिव डिजीज, पर्टिकुलरली एडवांस्ड फाइब्रोसिस का इलाज ना रोकें, इसको लाइफ लॉन्ग ट्रीटमेंट दें. बाकी जो गाइडलाइंस कहती हैं वो ये कहती है कि नॉन सिरोटिक E-antigen नेगेटिव डिजीज में ईजल गाइडलाइन कहती है कि 3 साल वायरल सुप्रेशन रहने के बाद, जैसे इस केस में है 2017 से 2020 तक वायरस नेगेटिव है, सो वायरस सुप्रेस्ड है, इसमें आप रोक सकते हैं, प्रोवाइडेड द पेशेंट एक्सेप्ट्स द रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर वेरी क्लोज फॉलो अप. सो दैट इज एन इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट हियर. अपासल गाइडलाइन कहती है कि अगर आपके 3 टेस्ट 6 मंथली इंटरवल्स पर नेगेटिव आ जाएं और 2 साल वायरल सुप्रेशन रहे, तो यू कैन स्टॉप ट्रीटमेंट अगेन इन नॉन सिरोटिक E-antigen नेगेटिव डिजीज. सो ये समझने की जरूरत है कि ट्रीटमेंट की स्टॉपिंग कंसिडरेशन सिर्फ नॉन सिरोटिक में है, यानी F1 F2 बेसलाइन, और 2 से 3 साल उसका वायरस सुप्रेस्ड रहना चाहिए, देन यू कैन कंसिडर. अगर आप स्टॉप करते हैं तो देन यू शुड फॉलो अप एवरी मंथ विद LFTs एंड HPV DNA क्वांटिटेटिव एवरी मंथ फॉर 12 मंथ्स एंड देन एवरी 3 मंथ्स फॉर द नेक्स्ट ईयर and then you can switch to every 6 months. और इसमें देखना क्या होता है, वायरस रिलैप्स 70% में होगा, फ्लेयर किसका अच्छा है किसका बुरा है, which is you know an art. ये समझना बड़ा मुश्किल काम है कि किसका फ्लेयर अच्छा है किसका बुरा है. जनरली स्पीकिंग अगर आप 100 लोगों नॉन सिरोटिक E-antigen नेगेटिव डिजीज में बंद करते हैं, तो 40% में आपको दोबारा इलाज शुरू करना पड़ता है बिकॉज ऑफ अ बैड फ्लेयर, और बाकी 60% में जनरली या तो वो स्टेबल रहते हैं या इवन उनका 20% में सरफेस एंटीजन भी नेगेटिव हो जाता है. एंड दैट इज व्हाई द गाइडलाइंस हैव इंक्लूडेड कि नॉन सिरोटिक E-antigen नेगेटिव पेशेंट्स में आप कंसिडर करें स्टॉपिंग थेरेपी. बट इसकी एविडेंस और रिकमेंडेशन वीक है, स्ट्रॉन्ग नहीं है, सो यू मे कंटिन्यू इवन इन नॉन सिरोटिक लाइफ लॉन्ग थेरेपी. और मैं प्राइमरी केयर में अर्ज करूंगा कि E-antigen नेगेटिव डिजीज बोथ सिरोटिक एंड नॉन सिरोटिक यू विल बी बेटर ऑफ. अगर आपके पास ही पेशेंट फॉलो अप होना है तो आप इसको कंटिन्यू करें लाइफ लॉन्ग रादर देन चेंजिंग थेरेपी. बट एक्सपर्ट्स जो कि हेपेटोलॉजिस्ट हैं या टर्शरी केयर सेंटर्स हैं, जैसे फारूकी साहब हैं या काशिफ साहब का सेंटर है,
जहां सारी फैसिलिटीज मौजूद हैं, पेशेंट के टेस्ट भी हो सकते हैं, अगर वो स्टॉप करना चाहें तो जरूर करें विद क्लोज फॉलो अप और राइट डिसीजन बेस्ड ऑन फॉलो अप टेस्ट. थैंक यू सर. वी आर नाउ ओपन फॉर क्वेश्चंस. आपके पास रेज हैंड की ऑप्शन भी है और मैं अभी नदीम तेहामी के कमेंट लेना चाहूंगा क्योंकि चैट में उन्होंने थोड़ा सा कंसर्न शो किया था अबाउट एनीमिया एंड रेज्ड प्लेटलेट्स. जी नदीम, दैट्स ओनली रिपोर्ट फ्रॉम मई 2019. वी हैव हीमोग्लोबिन 9 एंड प्लेटलेट्स अराउंड 600. सो डू यू हैव एनी कंसर्न? I'm sorry, जी, I'm on the move, so मुझे थोड़ी सी reception सही नहीं मिल रही, लेकिन मुझे I don't know why she's got a raised platelet count and she's anemic. As far as the decision is concerned, I think obviously it's been I don't think I can add anything to what Professor Taf Alam has said. There's only one thing I was considering before he started making a comment. Given he's got an F2 and F3, so in some cases you may have to consider if the patient is keen to do so. But I agree, I would be reluctant. Our practice may be very reluctant to stop treatment, especially a case like this. Thank you, Nadeem. Safe travel, aapki reception. Any questions? We have 5 minutes for aap in case ke bare mein ya koi aur question. If you have a burning question, we have a panel of experts here, so aap unmute karke you can ask your question. HCC सर्वेलेंस इन हेपेटाइटिस बी के बारे में मैं बात करूंगा. अगर आपके पास सिरोटिक है फिर तो एवरी पेशेंट शुड बी स्क्रीन्ड एवरी 6 months. वो तो कोई क्वेश्चन अराइज नहीं होता विद अल्फा फीटोप्रोटीन एंड अल्ट्रासाउंड. अगर आपके पास नॉन सिरोटिक हेपेटाइटिस बी का पेशेंट है तो गाइडलाइंस ये कहती हैं कि साउथ एशियंस में एशियन पॉपुलेशन में फीमेल्स मोर देन 50 और मेल्स मोर देन 40 you should start surveillance even in non-cirrhotic patients. So, ye recommendation hai, ye ASLD ki guidelines hai. Cirrhotics mein wahi standard guidelines hai ki aap every 6 months across the board karte rahe. Yahan pe ye bahut important hai ke jaise ye discussion mein aaya ke fibrosis score improve kar jayega with treatment, chahe wo C ki ho, chahe B ki. So, jo baseline hai, that is the deciding factor. So, जब आपने पेशेंट का इलाज करना है जैसे इसका था F3 अगर है तो उस पर आपने लाइफ लॉन्ग चाहे सिरोटिक है या ये चाहे ये सिरोटिक नहीं है एडवांस्ड फाइब्रोसिस है उस पर F3 F4 का आपने सारी उम्र एवरी 6 months फॉलो अप करना है चाहे वो F1 पर आ जाए 5 साल के बाद उसके आपने फॉलो अप बेस लाइन के मुताबिक करना है और ये होता है और यहीं पर हम मार खाते हैं हमारे पेशेंट्स के वो दे लूज दे आर लॉस्ट टू फॉलो अप एंड दे डेवलप HCC एंड व्हिच इज एग्रेसिव एंड क्वाइट एडवांस्ड व्हेन दे कम टू अस. सो नॉन सिरोटिक में फीमेल्स मोर देन 50 मेल्स मोर देन 50 इन एशियंस अफ्रीकन्स में ये 20 इयर्स की एज है सो हर जगह फर्क है. सो ASLD की गाइडलाइंस में ये है और बेसलाइन फाइब्रोसिस स्कोर्स पर आपने लाइफ लॉन्ग सर्वेलेंस बेस करनी है. F3 F4 बेसलाइन लाइफ लॉन्ग व्हाटएवर हैपेंस टू फाइब्रो स्कोर इन लेटर इयर्स ऑन ट्रीटमेंट. थैंक यू. या असद भाई आई टोटली थैंक यू सर. डूइंग मैं कभी भी मैंने इवन अगर वो बड़े फाइब्रोसिस इनकी कम भी हो व्हाट आई डू मैं उनको सिंपली बोलता हूँ कि आपके ब्लड प्रेशर शुगर की तरह सारी उम्र की दवाई है. इट्स रियली वेरी वेरी डिफिकल्ट कि अगर आप छोड़ जाएं और ये कॉस्ट इफेक्टिव अप्रोच है बिलीव मी कि पेशेंट्स का PCR नेगेटिव हुआ और उसको नेगेटिव रखें और बजाय इसके कि आप स्टॉप करें और फिर ये तमाम प्रोटोकॉल में जाएं फॉलो अप्स में जाएं और एक दफा वो रिकरेंस हो जाता है रिलैप्स हो जाता है तो फिर आप जो है ना फंस गए. मेरे ख्याल में कि मैसेज ये जाना चाहिए the treatment of hepatitis B is just like the treatment of hypertension and diabetes lifelong
और मैं पर्सनली इन लिबड़ों में पढ़ता नहीं हूँ जी फाइब्रोसिस कितना था कितना नहीं था वो कोई नहीं है, मैं कहता हूँ आपने लेने तो, और मेरे ख्याल में पेशेंट को समझ आ जाती है, उनको बताना होता है। अगर आप पहले से बोल देते हैं कि नहीं आपने 6 months लेनी है, 1 year, बदकिस्मती से ये जो हमारे गवर्नमेंट प्रोग्राम में है एटलीस्ट इन माई पार्ट, वो तो 6 महीने एक साल की दवाई देते हैं कि जब उस टीके दवाई होगी और उसके बाद छोड़ जाए, तो ये बहुत रॉन्ग मैसेजेस जा रहे हैं। मेरे ख्याल में इस प्लेटफॉर्म से ये बात पहुंचनी चाहिए, हेपेटाइटिस बी की ट्रीटमेंट सेफ गेम ये है, लाइफ लॉन्ग दे टिल वी गेट दोज डीएज हमारे पास आ जाए, जो कि जो है ना वो थेरेपी हो कि जो एक फाइनाइट थेरेपी होगी, अदरवाइज इट्स अ लाइफ लॉन्ग थेरेपी। जी डॉक्टर फारूकी, वी आर जस्ट रीचिंग द एंड, मैं व्हाट आई वुड लाइक टू हियर फ्रॉम यू इज पीएसएच का कोई प्रोग्राम जनरल प्रैक्टिशनर्स के लिए, वी आर टॉकिंग अबाउट हेपेटाइटिस एको, लेकिन मैं थोड़ा सा वेरी क्विकली इन कपल ऑफ मिनट्स इफ यू कैन शेयर पीएसएच वीएन ऑफ जीपी ट्रेनिंग इन हेपेटोलॉजी प्लीज। या थैंक यू वेरी मच असद, मेरे ख्याल में हमारे बहुत से कुलीज होंगे जिनको याद था कि पहले हम एक एमरल्ड का प्रोग्राम चला रहे होते थे और सेंटर्स में जाते थे, अब नो वी आर यूजिंग दिस टेक्नोलॉजी। थैंक यू वेरी मच टू द पार्सा ट्रस्ट एंड इको टीम के इंशाल्लाह द पीएसएच एंड पार्सा एंड इको इन जॉइंट कोलैबोरेशन वी आर स्टार्टिंग दिस मंथली एक्टिविटी, अब नेट मंथली एक्टिविटी, एक एक मंथ की एक्टिविटी होगी बी और सी की अल्टरनेट, जहाँ पे एक फर्स्ट में हम there will be 3 or 4 lectures and followed by case based discussions then regularly after that, aur faculty sari around hogi, hamara target audience hai primary care physicians, aur hamara maqsad ye hai ki patients ka jo agar aapke paas hcv aata hai to uska jo minimal required workup linkage to treatment and then follow ups, to jo bhi hamare viewers hain jo hum participants hain, I'll request them all कि अपने तमाम कोलीग्स को ये मैसेज पहुंचाएं, देयर इज नो लिमिट ऑफ एनी नंबर एनी कंट्री एनी इवन, अगर आपके कोई बाहर के भी फ्रेंड्स, जिस मैं आपसे डिस्कस कर रहा था, होपफुली आई विल बी टेकिंग मेनी मेनी कोलीग्स फ्रॉम अफगानिस्तान अब्रॉड एज वेल ऑन दिस एक्टिविटी, तो मेरे ख्याल में एक बहुत अच्छी वो है। और ये जो आई एम रियली थैंकफुल टू यू कि ये जो चीज है कि अब हम ये एजुकेशन हम डोर स्टेप पे और बेडरूम्स में और ऑफिसेज में ले जा रहे हैं, बजाय इसके कि हम आपसे कहें कि आए और हमारे पास आए, तो वी शुड टेक द बेनिफिट ऑफ दिस अपॉर्चुनिटी एंड आई होप इट विल बी अ वेरी गुड प्रोग्राम इंशाल्लाह। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच जीशान, काशिफ, तहामी, प्रोफेसर अल्ताफ साहब, एवरीबॉडी एंड ऑल द पार्टिसिपेंट, क्योंकि आपके बगैर ये एक्टिविटी हो नहीं सकती, सो रियली लुक फॉरवर्ड टू सी यू अगेन नेक्स्ट टाइम। सो On 11th of November, we are going to have this hepatitis C. That will be a 90-minute session, जिसमें हम पूरा hepatitis C cover करेंगे. जी, over to you, Zain. Thank you, everybody, for joining. Till next time, Allah Hafiz.